फ्रेंड्स, मैं आलोक कुमार आज आपके सामने एक नई वीडियो लेके आया हूँ। आज की वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं पावर पॉइंट के बारे में। ठीक है, पावर पॉइंट के बारे में हम लोग जानेंगे। जो भी मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, तो सब्सक्राइब का बटन यहाँ मिलेगा। चैनल का नाम याद है ना, ऑल टेक्निकल सॉल्यूशन देवघर, ये मेरे चैनल का नाम है। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। देखिए, हम लोग आज पावर पॉइंट में जानने वाले हैं। पावर पॉइंट में मैं एक ब्लैंक पेज ले लेता हूँ। ठीक है, ब्लैंक पेज ले लेता हूँ। अब जैसे कोई भी एक स्लाइड में बनाऊंगा, तो ये जैसे स्लाइड है मैं बना रहा हूँ, तो इस स्लाइड में मुझे जैसे ये क्लिक टू ऐड टाइटल्स, ये जो लिखा हुआ है इसको मैं नहीं रखना चाहता, मैं अपने हिसाब से लेना चाहूँ तो इसको एकदम हटा सकते हैं। इसको क्लिक कीजिएगा यहाँ पर, इसको डिलीट का ऑप्शन दीजिएगा, हट जाएगा। इसमें भी सेम चीज है, इसमें भी क्लिक का ऑप्शन देके हटा सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका एक हट जाएगा। ठीक है, आप अपने हिसाब से इसमें बना सकते हैं जैसा आप बनाना चाहते हैं। आप पहले आप पेज का जो भी आप बॉर्डर लेना चाहते हैं, कलर इफेक्ट लेना चाहते हैं, आप जो भी लेना चाहते हैं आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। ठीक है, सपोज दैट मैं यही लिया। ठीक है, तो ये मैं पेज इफेक्ट ले लिया। ठीक है, तो मेरा ये पेज इफेक्ट हो गया। मैं सपोज दैट ये नहीं लेकर के मुझे ये लेना है, तो मैं ये पेज इफेक्ट ले सकता हूँ। तो ये मेरा एक अपना पेज इफेक्ट मैं ले लिया। ठीक है, ठीक है। अब इसमें मुझे कुछ लिखना है, इसमें कुछ लिखना, कभी यहाँ लिखने के लिए नहीं देगा, नहीं लिखने के लिए देगा। तो लिखने के लिए हम क्या करेंगे, ऐड टेक्स्ट बॉक्स होम में ही है, यहाँ पर देखिएगा ऐड टेक्स्ट लेंगे, आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लिखने के लिए मुझे देगा। ठीक है, तो मैं चलिए इसमें मैं अपना चैनल का नाम लिख दिया। ठीक है, थोड़ा बड़ा कर दे रहा हूँ, थोड़ा इसका साइज बड़ा कर दे रहा हूँ। ठीक है, ज्यादा बड़ा हो गया, थोड़ा छोटा कर दे रहे हैं। ठीक है, करने के बाद मैं यहाँ पर लगा दे रहा हूँ, थोड़ा बोल्ड कर दे रहा हूँ, एक साइज और छोटा कर दे रहा हूँ। ठीक, ये मेरा चैनल का नाम है, वो डाल दिया। ठीक है, अब सवाल यहाँ पर है कि मैं तो ये बना दिया, अब मेरा इफेक्ट जो मैं साउंड इफेक्ट नहीं डाल पाया था पिछली वीडियो में। ठीक है, तो क्योंकि बना नहीं पाया था, बहुत लंबा बन भी रहा था, तो मुझे डालना था, तो मैं कैसे डालूंगा। ठीक है, तो मैं साउंड इफेक्ट डालने के लिए पहले देखिए ट्रांजेक्शन में जाना है। अब ये देखिए, ये जो है ये मेरा सारा इफेक्ट है इस स्लाइड का। ठीक है, लेना चाहते हैं ये पूरे स्लाइड का, जैसे मैं कोई भी एक इफेक्ट ले रहा हूँ, सपोज दैट मैं ये इफेक्ट लेता हूँ, तो इस इफेक्ट में ऐसे करके वो जाएगा। ठीक है, करके कैसे खुलेगा वो सारा चीज है। तो इसमें मेरा ये इफेक्ट है, तो मैं ये इफेक्ट से लेके कर सकता हूँ, लेफ्ट से जाएगा या राइट से जाएगा वो आप दे सकते हैं इसमें। जैसे मैं इधर से करूंगा तो ये इधर से जाएगा। ठीक है, मैं इधर से करूंगा तो ये इधर से जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर जो देख रहे हैं साउंड है, यहाँ पर आप साउंड दे सकते हैं जो आपको देना चाहते हैं। ठीक है, जो भी आप सिलेक्ट कर लिए। अब आप जैसे ही देखिए, समझ में आया, आप जो देना चाहते हैं आप अपने हिसाब से वो दे सकते हैं। ठीक है, अब इसमें देखिए ये जो टाइमिंग इफेक्ट है, ये टाइमिंग इफेक्ट आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं।
तो अब मान लीजिए मैं 5 सेकंड का टाइमिंग कर दूं, इसको कर दूं, ये 5 सेकंड के लिए इस तरह करके जाएगा। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से वो टाइमिंग इफेक्ट भी लगा सकते हैं कि आपको कितने देर के लिए वो एडजस्ट करना है। यहाँ पर है, ठीक है, साउंड इफेक्ट यहाँ पर है, टाइमिंग इफेक्ट इसमें दिया हुआ है। ठीक है, उसके बाद ये तो हो गया ये। अब दूसरा, मैं इसमें मौसम जो डाल रहा था कि मुझे किस हिसाब से लेना है। जैसे मुझे ये आ रहा है तो मैं कैसे इसको एडजस्ट करूंगा, कैसे मूव कराऊंगा, ये भी मैंने बताया था आपको। तो उसमें सिर्फ मैंने इसके बारे में बताया था। इसमें भी टाइमिंग इफेक्ट है, उसको कैसे एडजस्ट करेंगे। ठीक है, जैसे सपोज दैट मैं मूवमेंट इसका है, रोटेशन मूवमेंट है, मैं कोई एक लेना चाह रहा हूँ। इसमें जो आप इफेक्ट आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, इसमें सेलेक्ट करके आप देख सकते हैं, आप लगा सकते हैं। कौन सा मैं आपको मैं जितना बार ये मूव करूंगा उसके हिसाब से ये मूवमेंट करेगा। देखिए, ये इसके थ्रू करते हैं लोग, लाइन तो लिए लेकिन वो देखिए, इसमें सब आपको अपने से करके देखना होगा। ठीक है, इफेक्ट आप जैसा लेना चाहते हैं ले सकते हैं, ले करके सेट कर सकते हैं। ठीक है, अब इसमें देखिए टाइमिंग इफेक्ट जो देख रहे हैं ये टाइम का है। मुझे ये 2 सेकंड का टाइमिंग में ये कर लिया, मैं इसे 5 सेकंड का टाइमिंग इसमें दे दूं तो ये 5 सेकंड का टाइमिंग लेगा। देख रहे हैं, मैंने जैसे जैसे घुमाया था उसके हिसाब से वो आया है। ठीक है, तो ये आप खुद से सेट कर सकते हैं खुद से। जैसे मुझे अभी ये रोटेशन करना है, ये 5 सेकंड के लिए रोटेशन करना है, तो मैं 5 सेकंड के लिए रोटेशन कराऊंगा। ठीक है, जैसा आप लेना चाहते हैं। जो आप इफेक्ट लेना चाहते हैं उसके हिसाब से आप ले करके इसको बढ़िया से बेटर बनाइए। ठीक है, लेने के बाद यहाँ पर देखिए 1 क्लिक में ये होगा। इसमें यहाँ पर आप जो देना चाहते हैं, देखिए इसमें मैं कर दिया, अब मैं प्रीव्यू करके देखिए कुछ ध्यान दीजिए। देखिए पहले रुका, देखिए आराम से आया, उसके बाद ये ब्लिंक किया। तो वो आपके हिसाब से रहेगा कि आप कैसे लगाइएगा। कोई भी चीज मैं बता रहा हूँ तो आप लोग को खुद से ये देखना है कि ये कैसे करके आप एडजस्ट कीजिएगा। ठीक है, अब दूसरा चीज, ये तो मैं स्लाइड बना लिया। ठीक है, स्लाइड बनाने के बाद मुझे सेम चीज ये जो बनाए हैं इसी का मुझे एक दूसरा जो पेज लेंगे तो वो सेम हमको पेज मिलना चाहिए। तो उसके लिए यहाँ से बताया था कि आप न्यू ले सकते हैं, नया स्लाइड ले सकते हैं। ठीक है, तो आप जिस तरह का लीजिएगा उस तरह का मिलेगा यहाँ पर। ठीक है, लेकिन मुझे अगर यहाँ से लेंगे
तो डुप्लीकेट करेंगे तो डुप्लीकेट भी होगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है ऑप्शन, राइट क्लिक मारे, यहाँ देखिए डुप्लीकेट स्लाइड का ऑप्शन है। इसको जैसे ही कीजिएगा डुप्लीकेट स्लाइड, तो सेम आपका नीचे कर दिया, वही सेम है, जैसा आप लिखे हैं वो सेम आ गया। तो अब मुझे इसे हटाना है तो हटा सकते हैं। आप इसमें कुछ दूसरा चीज लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, लेकिन वो स्लाइड ऊपर वाला जो स्लाइड है उसी का सेम एक डुप्लीकेट ये बनाया है। ठीक है। अब सपोज और मैं एक चीज बता दूं कि मैं पहले मैं अपना नाम यहाँ लिख देता हूँ। ठीक है। अब मैं कोई भी एक प्रेजेंटेशन बना लिया, बनाने के बाद मुझे जैसे ही मैं उसको सेव करूंगा, सेव करने के बाद जैसे ही सेव करूंगा, तो अब क्या होगा कि सेव करने के बाद आप कोई भी प्रोग्राम खोलिएगा तो ये सारा चीज खुलेगा। मुझे ऐसा नहीं खोलना, किसी को बढ़िया दिखाना। मैंने प्रेजेंटेशन में बना चुका हूँ, अब उसको सिर्फ ओपन करूँ तो मेरा प्रेजेंटेशन खुले, ये पूरा नहीं खुलना चाहिए, अच्छा नहीं लगता ना। प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो अच्छा, अपने आप को कूल कैसे बनाइएगा कि हाँ आज मेरा प्रेजेंटेशन है, मैं आज दिखाना चाह रहा हूँ, तो कैसे दिखाऊंगा। तो प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए तो आपको कूल बनाना होगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, कूल बनाने के लिए हम लोग सेव करेंगे, सेव लेकिन करेंगे डेस्कटॉप पे ही रखे या कहीं पर भी रखे, उसको हम लोग क्या करेंगे, स्लाइड शो में सेव करेंगे। ठीक है। जैसे ही उसमें डबल क्लिक करने के बाद वो स्लाइड शो में ही खुलेगा। जैसे सपोज दैट मैं इसको बना लिया हूँ। ठीक है। बनाने के बाद यहाँ फाइल में गए, ठीक है, सेव एज का ऑप्शन खोले, ब्राउज कर रहा हूँ मैं। ठीक है। जहाँ पर आपको रखना है, सपोज दैट मैं डेस्कटॉप पर रख रहा हूँ। ठीक है। यहाँ पर नोटिस कीजिएगा ये जो ऑप्शन है, देख रहे हैं, इसको खोलने के बाद देखिए इसमें पावर पॉइंट शो दिया होगा। देखिए पावर पॉइंट शो है ना, इसको ऑप्शन एक्टिव करके सेव कर दीजिएगा। ठीक है। जैसे ही सेव करेंगे ये मेरा प्रेजेंटेशन सेव हो गया। ठीक है। मिनिमाइज कर रहा हूँ, देखिए ये। अब जैसे ही मैं इसे खोलूंगा तो ये डायरेक्ट मुझे स्लाइड शो में ले जाएगा। दिखाऊं, जैसे ही मैं इसे डबल क्लिक करूंगा, देख रहे हैं, डायरेक्ट ये प्रेजेंटेशन में आ जाएगा। मेरा कहीं ऐसा नहीं है कि ये दूसरी जगह चला गया या कहीं हुआ, ये प्रेजेंटेशन में आ गया। ठीक है। जैसे ही मूवमेंट में करूंगा, सारा मूवमेंट ये करेगा। देखिए है, जो इफेक्ट मैं डाला हूँ सारा वो स्लाइड करके वो एक एक करके मुझे दिखा देगा। ठीक है। तो इस तरह करके हम लोग स्लाइड शो करके हम लोग बना सकते हैं, बना करके प्रेजेंटेशन दिखा सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग साउंड इफेक्ट के बारे में जान गए और अपने आप को कूल बना करके कैसे बढ़िया से सेव करके स्लाइड शो को रखे हैं। डबल क्लिक मारिएगा, डायरेक्ट वो स्लाइड शो ही आएगा और कहीं कुछ नहीं आएगा। तो आज की वीडियो में मैं इतना ही बताने वाला था। ठीक है। इसी तरह की मजेदार वीडियो सिर्फ एक ही जगह मिलती है, वो कहाँ, ऑल टेक्निकल सॉल्यूशन देवघर में। चैनल का नाम याद रखिएगा, जो कि बगल में आपको दिख रहा भी होगा। सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बाय।